क्या आपको भी सर्दी का मौसम आते ही नज़ला और जुकाम जैसी परेशानियों का सामना करना पड़ता है? तो आज मैं लाई हूँ आपको एक छोटा सा घरेलू उपाय जो आपकी सेहत को बचा सकता है। आपको हर रोज रात को सोने से पहले सरसों के तेल या गाय के घी को हल्का गुनगुना करें और इसे नाक में 1 या 2 बूंद डालें। ये उपाय नज़ला और जुकाम से बचाने के साथ साथ आपके मस्तिष्क को भी स्वस्थ रखता है और ठंडी हवाओं का असर कम होता है। आप पूरे सर्दी के मौसम में फिट रहते हैं। इसी तरह की वीडियोस के लिए हमारे चैनल इन होम आयुर्वेद को सब्सक्राइब करें ताकि आपको आने वाली हर अपडेट्स मिलती रहे। धन्यवाद।